शनि देव को खुश करने के 3 अचूक उपाय। शनि की अच्छी स्थिति जीवन को सुख समृद्धि से भर देती है। शनिवार का दिन शनि को समर्पित है। शनिवार के दिन कुछ खास उपाय करने से शनि को खुश करने के साथ 7.5 का प्रभाव भी कम कर सकते हैं। आइए जानते हैं। जानने से पहले जो भी भक्त महादेव को दिल से मानते हैं वो जरूर से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। शनि ग्रह को मजबूत बनाने और शनि की कृपा पाने के 3 उपाय। 1. शनिवार के दिन 7 बार शनि स्तोत्र का पाठ करें। शनि देव की कृपा पाने के लिए चिड़िया, मछली और पशुओं को दाना, पानी या चारा खिलाएं। शनि मंत्र एयू एम शम शनिश्चराय नमः का श्रद्धा पूर्वक जाप करें।